अस्सलाम वालेकुम। जब भी किसी कॉलम या कंक्रीट की दीवार के साथ ईंटों की दीवार लगाई जाए तो ये जो सरिये हैं ये ड्रिल करके उसमें ये सरिये ड्रिल करके ये लगा लिया करें। इसका फ़ायदा ये है कि एक तो दीवार में क्रैक नहीं आता, ठीक है, दीवार में मज़बूती होती है। दूसरा ये जो दीवार और कंक्रीट का जहाँ पे जोड़ बनेगा यहाँ पे जो है वो स्टील मैश जाली जो है वो जिसको हम कुक्कड़ जाली भी बोलते हैं, वो जाली लगा के तो इसको प्लस्तर कर लेते हैं। तो ये जो जॉइंट है बिल्कुल महफूज हो जाता है। जो बाहर वाली साइड पे जो क्रैक आते हैं ये क्रैक आने से बच जाते हैं।